नहीं गए हम, अपने घर से बाहर कभी नहीं निकले। विजय, हाउ आर यू? हम यूपी रायबरेली से हैं। मानवी नाम है, 6 क्लास में पढ़ती है। I have gone to my school, but it is a half day because of the NEET exams preparation in my school. Write them to come in Maharashtra with whole family. ओके नाकेश। Hello Prathamesh, okay? Prathamesh. हेलो हर्षु, हेलो सचिन जाट जी, हेलो लोकेश राजपूत जी, हेलो हाउ रौनक आर यू? यादव। और क्या करते हो आप सभी? लड़के के साथ ऐसे ही होता है, ऐसा नहीं है। जब वो गलत काम करते हैं या डांट खाने के काम करते हैं तो डांटना चाहिए ना उनको। बात नहीं सुनते, कहना नहीं मानते मेरा। ओके अभी इंस्टाग्राम आईडी बायो में है। नहीं जी, नीट की तैयारी ये नहीं, ये अभी 6 क्लास में पढ़ती है। मैं नहीं कर रही, वो नीट का प्रिपरेशन हो रही है ना हमारे स्कूल में। बड़े स्कूल में बच्चों के नीटों लिए। का एग्जाम हो रहा है, नीट का। नीट के पेपर आ रहे हैं ना, तो उसमें सो एग्जाम रहे हो रहा है स्कूल हैं में। मानवी के पापा, वो लाइव में नहीं आते हैं। सीबीएसई बोर्ड है। लिरिका, लव यू टू भाई बोल आई एम दिया इन करो क्लास इन्हें, 6th। ठीक है ना, जो ऐसे बोलते हैं। कौन सा बोर्ड है? सीबीएसई। ओके, नो। आप 11th में हो, ओके। ओके बाय प्रथमेश जी। नाइस नेम। और कुलदीप, नहीं एकेपी है। ओह एकेपी कह रही हूँ, सॉरी केवी है, केवी। वही मैं केवी सोच रही हूँ स्कूल है। मैंने एकेपी का अपना क्या है। अपना बता दिया जिस कॉलेज में मैं पढ़ी थी। कॉलेज। हाँ, हेलो हापुड़ में प्रदीप है जी। ना। हाँ यस शी इज जी। माय मदर। थैंक यू फॉर 45 लाइक। हाँ समझे प्रॉपर राइट। अरे मम्मी मैं तो रहती ही हूँ यहीं बेटा, पास में ही बैठी रहती हूँ हमेशा मानवी के। अच्छा जी, ओके जी। थैंक यू जी। करते हैं काम भी। हम यूपी रायबरेली से हैं बेटा। ओके रिंकी आई एम योर बेस्ट फ्रेंड जानवी। माँ बेटी हूँ, हाँ जी, हम माँ बेटी हैं जी। जानवी आई एम योर बेस्ट फ्रेंड। ओके, कोई बात नहीं। हेलो थैंक यू। हम यूपी हेलो रायबरेली से आई हैं। एम फ्रॉम यूपी रायबरेली। अच्छा जी, बार बार एक ही कमेंट को मत करिए, लाइक करके जाता हूँ। बाय ओके जी। जी अभी लेके सोरिया जी, देख लीजिए मम्मी जी को। भाभी कैसे हो आप? मैं अच्छी नहीं हूँ, मुझे गुस्सा आ रहा है। किसको डांट रही थी? तविश, मानवी, तविश पे गुस्सा आ रहा है। भाभी किसको डांट रही वह चली ना, गलती से मैंने माइक ऑन छोड़ दिया था। थी? सबने डांटते हुए सुना तुमको। थैंक यू आई एम योर 47 बेस्ट लाइक के फ्रेंड। लिए। एक बार क्या? एक बार क्या? मन नहीं भरा, अच्छा जी। कौन याद कर रहा है? हिचकी आ रही है भाई, करीब 1 घंटा होने वाला है मेरे को हिचकी आते आते। हाँ, दोनों मोबाइल हैं, एक उसके पापा